क्या बनाएगी आदू? नींबू पानी। इधर आओ, यहाँ पे। नींबू पानी बनाने के लिए पहले क्या डालेंगे? नींबू आदू डालेगी? डालो। बीजा नहीं है। ताकत तो मम्मा डाल देंगे। डाल दी और डालेंगे थोड़ा सा। रुको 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 और थोड़ा सा डालेंगे। वेरी गुड। अभी क्या डालेंगे इसमें नींबू पानी में? हनी। एक स्पून। रुको रुको रुको। एक स्पून भर के हनी। आदू मिक्स कर, मिक्स कर। नींबू पानी बन गया? आदू का नींबू पानी बन गया क्या? गुड। अभी हम पी लेंगे।